वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल बेबी कलर्स 712। आई होप आप सब अच्छे होंगे। लास्ट वीक ऑफ 2023 इंजॉय कर रहे होंगे। क्रिसमस चला गया है 2 दिन पहले और अब न्यू ईयर का सब वेट कर रहे हैं। आई होप आप सब इंजॉय कर रहे होंगे अपने फैमिली के साथ, फ्रेंड्स के साथ। सो आई जस्ट थॉट कि मैं एक फटाफट से यूट्यूब वीडियो बनाती हूँ आप सबके लिए, सो दैट इट हेल्प्स यू विद दी कोल्ड विंटर्स जो आजकल चल रही हैं, स्पेशली इन नॉर्थ इंडिया। सो अभी पहले सबसे पहले आपने जो वीडियो देखी है वो थी क्रिसमस वाले दिन की, 2 दिन पहले की, जिस दिन सुबह मॉर्निंग में बहुत ज़्यादा फॉग था। एज यू कैन सी इन दैट मेरी बालकनी से, घर की बालकनी से कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था, कंप्लीट फॉग था। तो आज मैं लेकर आई हूँ 2 होम रेमेडीज फॉर ड्राई कफ फॉर बेबीज, टॉडलर्स, किड्स। आई मीन बेबी 1 ईयर का हो जाए उसके बाद से आप ये कभी भी यूज़ कर सकते हैं टिल एनी एज। सो बहुत सिंपल सी रेमेडी है, बहुत सिंपल से इंग्रेडिएंट्स हैं जो हमें चाहिए इनके लिए, और बहुत इफ़ेक्टिव है एक्चुअली। मैंने ये अपनी बेटी पे ट्राई किए हुए हैं। आई डिड दिस विद हर, और व्हेन आई एम फुल्ली सेटिस्फाइड विद दैट तभी मैं आई हूँ, एक वीडियो बना रही हूँ और आपके साथ, सबके साथ शेयर कर रही हूँ। सो बहुत सिंपल से इंग्रेडिएंट्स हैं जो इजीली सबके घर में अवेलेबल होते हैं। फर्स्ट वन इज़ दिस गार्लिक, लहसुन, एंड सेकेंड इज़ दिस अजवाइन, दिस इज अजवाइन, एंड थर्ड इज मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल, दिस वन। ओके, सो लेट्स सी हम इन तीनों को यूज़ करके कैसे रेमेडी प्रिपेयर कर सकते हैं। ओके, सो यहाँ पर मैं एक पैन रख लिया है। आई स्विच ऑन द फ्लेम। ओके, लेट्स वेट फॉर 2 मिनट्स, थोड़ा सा तवा गरम हो जाए अच्छे से, फिर इस पर हम ये अजवाइन और गार्लिक एक्चुअली थोड़ा बड़ा बड़ा साइज़ था, उसको मैंने थोड़ा छोटा कर लिया है, हाफ पीसेस कर लिए हैं, सो दैट अच्छे से ये रोस्ट हो जाए। इसको, गार्लिक को और अजवाइन को हम रोस्ट करेंगे तवे पर। ओके, लेट्स वेट फॉर 2 मिनट्स। सो यस, तवा मेरा अच्छे से गर्म हो गया है। इस पे आई विल पुट अजवाइन बिकॉज हमें ये रोस्ट करनी है। प्लस few cloves of garlic, and we will roast this. You can see तवा तो अच्छे से गर्म है, धुआं निकल रहा है। Just toss it lightly. और I'll prefer this. So yes, this is the final result after roasting it for 4-5 minutes. आप देख सकते हैं, I'll show the close up. गार्लिक भी अच्छे से रोस्ट हो गया है और अजवाइन भी रोस्ट हो गई है। I'll switch off the flame. Okay, so what next thing we have to do is take this one handkerchief, और एक हैंकी ले सकते हो आप, और मे बी कोई और सॉफ्ट क्लॉथ, कॉटन का क्लॉथ जो आपके पास इजीली अवेलेबल हो, एंड टेक ऑल दिस गार्लिक एंड अजवाइन, पुट दिस ऑन क्लॉथ। एक्चुअली जब ये पूरा रोस्ट हो जाएगा ना, आपको खुद को पता चल जाएगा, इसका कलर चेंज हो जाएगा, प्लस बहुत ज़्यादा फ्रेगनेंस आने लगेगी, दोनों गार्लिक की और अजवाइन की, दोनों की बहुत तेज़ फ्रेगनेंस स्मेल आने लगेगी। सो यू विल गेट टू नो कि ओके ये रोस्ट हो चुका है। ओके, सो इसको अब मैंने एक क्लॉथ में ले लिया है। अब हम इसको एक बांध लेंगे। एक्चुअली गिव मी अ मिनट, आई विल जस्ट एक्चुअली इसकी एक पोटली बनानी है हमको। जस्ट गिव मी अ सेकेंड। हियर इट इज। अब मैं इसको, ये जो मैंने हैंकी लिया है इसको मैं इसमें बांध लूँगी। ओके, सो व्हाट यू कैन डू इज, आप यहाँ पे रबर बैंड भी लगा सकते हो, लाइक दिस।
बट आई प्रेफर कि मैं इस पर नॉट लगाती हूँ, अदरवाइज इट्स ऑल योर चॉइस। आप नॉट लगा सकते हो और आप रबर बैंड बांध सकते हो। ओके, सो here you can see this पोटली इज रेडी। सो व्हाट यू हैव टू डू इज, इस पोटली को जब आपका बच्चा सो रहा होगा उसके पास इस पोटली को रख दीजिए, जस्ट नियर देयर हेड। इससे ब्लॉक नोज में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। इसकी जो फ्रेगनेंस होती है ना गार्लिक और अजवाइन की, जो हमने रोस्ट किया उसको तवे पे, तब इसकी खुशबू बहुत ज़्यादा बहुत तेज़ होती है, जो हेल्प करती है ब्लॉक नोज को ओपन करने में। सो एक्चुअली होता है कि जब विंटर्स आती हैं, तबीयत ख़राब होती है बच्चों की, या फिर एक्चुअली विंटर्स में बच्चों को बहुत ज़्यादा कफ एंड कोल्ड लगता है, जिसकी वजह से नोज़ जो है बिल्कुल ब्लॉक हो जाती है, उनको सांस लेने में प्रॉब्लम होती है। ये मेरी बेटी के साथ भी अक्सर होता है जब उसकी तबीयत ख़राब होती है। सो मैं ऐसे ही पोटली बनाती हूँ और उसके पास रख देती हूँ। इट हेल्प्स हर टू ब्रीथ प्रॉपरली, उसका ब्लॉक्ड नोज खुल जाता है। सो यू कैन ट्राई दिस एंड लेट मी नो कि ये आपको कैसा लगा, आपके बच्चे को इससे हेल्प मिली है या नहीं मिली। देयर आर मेनी अदर वेज। पोटली बनाकर बच्चों को चेस्ट पे वार्म हीट देते हैं, वो मैंने ट्राई नहीं किया है। आई जस्ट ट्राइड कि ऐसे पोटली बना के मैं, जब मेरी बेटी सो रही होती है, मैं उसके पास रख देती हूँ। सो इट्स ऑल अप टू यू। आप ट्राई करिए और बताइए आपको ये कैसा लगा। अब हम देखते हैं सेकंड रेमेडी जो हेल्प करती है ड्राई कफ में। सो जब बच्चों को कफ होता है, कोल्ड होता है, कफ होता है, तो उनकी चेस्ट में ड्राई कफ हो जाता है। जो वो बच्चे छोटे होते हैं तो वो निकाल नहीं पाते हैं बाहर। सो लेट्स सी सेकंड रेमेडी वो कैसे हेल्प करती है ड्राई कफ के लिए। इसके लिए हमको एक चाहिए पैन, लिटिल पैन टू वार्म सरसों का तेल। मैंने बर्नर ऑन कर दिया है। लेट्स पुट ऑयल इन दिस। आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं, कोई भी सरसों का तेल। लेट मी शो यू, दिस मच। सो हम इसको अच्छे से गरम करेंगे। वी विल मेक इट रियली रियली हॉट। अच्छे से जब धुएं निकलने लग जाते हैं सरसों के तेल में से, टिल देन हम इसको अच्छे से गरम कर लेते हैं। तो अब आप देख सकते हैं कि ऑयल जो है बहुत अच्छे से गर्म हो गया है, काफ़ी अच्छे से धुएं इसमें निकल रहे हैं। इट इज़ फुल रोस्टेड। लेट्स क्लोज द फ्लेम नाउ। ओके, bring it aside. Let's just wait for 2 minutes. साथ में आप एक कंटेनर अपने पास रेडी रखिए, एनी कंटेनर, नॉट अ प्लास्टिक वन, क्योंकि ऑयल बहुत ज़्यादा हॉट है। सो मैंने ये एक स्टील का कंटेनर लिया है। यू कैन टेक ग्लास कंटेनर ऑल्सो, किसी कोई कांच का कंटेनर भी आप ले सकते हैं। सो आपको क्या करना है, टेक दिस ऑयल, पुट इट इन योर कंटेनर, और इसी गरम ऑयल में पुट गार्लिक क्लोव्स। अच्छे से वो गरम हो जाएंगे। एंड पुट अजवाइन सीड्स, क्लोज इट। I'll show you. Okay, yes, just see गार्लिक कैसे रोस्ट हो गया है बिल्कुल। हमारी अजवाइन सीड्स भी रोस्ट हो गई हैं और ये हमारा ऑयल एकदम रेडी है यूज़ करने के लिए। सो आपको क्या करना है, इसको आप चाहें तो इसको छान कर स्ट्रेन कर कर अलग दूसरे कंटेनर में डाल लीजिए, अदरवाइज कीप इट एज इट इज़। और डेली रात को जब बच्चे को हम सुलाते हैं, उस टाइम पर सोने से पहले इस ऑयल को दोबारा गर्म करिए बच्चे की चेस्ट पर और पैरों पर नीचे लगाइए। इससे बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। पैरों पर नीचे लगाने से बच्चे को ठंड नहीं लगती है, और चेस्ट पर लगाने से हॉट ऑयल, नॉट हॉट बट ल्यूक वार्म ऑयल,
लगाने से जो भी ड्राई कफ होता है वो मेल्ट हो जाता है और वो बॉडी से इजीली निकल जाता है. सो दिस रियली हेल्प्स मी. मेरी बेटी अभी रिसेंटली आई थिंक 1 वीक और 10 डेज पहले उसकी तबीयत ख़राब हुई थी, उसे फीवर कोल्ड कफ हुआ था, तब आई यूज़ दिस ऑयल और बहुत ज़्यादा रिलीफ मिला उसको ड्राई कफ से. सो ज़रूर ट्राई करिए ये रेमेडी और शेयर करिए आपको कैसा लगा. शेयर योर फीडबैक. अब मैं आपको दिखाऊं तो दिस इज़ माय प्रीवियस कंटेनर जो मैंने बनाया था और मैं डेली इसको यूज़ करूँ. ये ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाला है. सो आई थॉट कि आज मैं दोबारा से ऑयल प्रिपेयर कर लेती हूँ और आप सबको भी दिखाती हूँ. ये अभी कुछ दिन और ये चल जाएगा. सो या दिस इज़ द 2 रेमेडीज़ जो आप ट्राई कर सकते हैं घर पे. बहुत इजी हैं. रादर देन गिविंग एनी मेडिसिन्स और टॉनिक्स देने से बेटर है ये रेमेडीज़ आप ट्राई करना और बताना आपको कैसा लगा, रिलीफ मिला आपके बच्चे को या नहीं. Okay, so thank you so much for watching my video. Please do like, share and subscribe to my YouTube channel. I'll try to share more details from my kids life and I'll share it with you. अगर आपके पास कुछ नया ways हो, तरीके हों या कुछ different information आप share करना चाहते हैं, please do comment under this video. Thank you so much. I just missed to share one thing about this पोटली जो हमने बनाई है. सो आई एम रिकॉर्डिंग इट अगेन. इस पोटली को हम 2 to 3 टाइम्स यूज़ कर सकते हैं. एक बार आप इसको बना लीजिए, अपने बच्चे के पास रखिए जब वो सो रहा होगा. उसके बाद दोबारा रीहीट दिस सेम. इसका इंग्रेडिएंट्स अजवाइन और गार्लिक को इसमें से निकाल लीजिए. उसको दोबारा से तवे पे रीहीट करके सेम इसी तरह से पोटली बना के आप बच्चे के पास रख सकते हैं. जब तक इसमें से फ्रेगनेंस आपको आ रही है, खुद से आपको फील हो रहा है कि फ्रेगनेंस आ रही है इसमें से, तब तक आप इसको रीयूज़ कर सकते हैं. सो आइडली 2 to 3 टाइम्स आप डेफिनेटली इसको यूज़ कर सकते हैं.